तुम्हारे होने के बावजूद किसी और को चुनता है, उसे आज़ाद कर दो। हर वो शख्स जो तुम्हारे दिल के करीब है, ज़रूरी नहीं कि हमेशा तुम्हारे साथ रहे। हर भरोसा हर बार नहीं निभाया जाता। यही ज़िंदगी का असली सच है। लोगों के पीछे मत भागो, बल्कि खुद को इतना मजबूत बनाओ कि जो तुम्हारा है वो खुद तुम्हारे पास आए। जो लोग तुम्हें सच में चाहते हैं, उन्हें कोई और चीज़ तुमसे दूर नहीं ले जा सकती। कभी भी अपनी इज्जत और हक के लिए भीख मत मांगो। जो चीज़ तुम्हारी किस्मत में है वो किसी न किसी तरह तुम्हारे पास ज़रूर पहुंचेगी। और जो सिर्फ वक्त का मेहमान है, उसे रोकने की कोशिश मत करो। लोगों को जाने दो, क्योंकि आज़ादी हमेशा सच्चाई को बेनकाब